दोस्तों इस वीडियो में हम बता रहे हैं छाती में जमी कफ का इलाज। इस उपाय से छाती में जमी कफ ठीक होगी और यदि छाती में कफ की गांठ भी बन गई है वो भी ठीक हो जाएगी। ये बहुत ही कारगर उपाय है और आजमाया हुआ है। बहुत जल्दी फायदा करता है। सभी के लिए है, चाहे वो बच्चा हो, महिला हो, पुरुष हो, जवान हो या फिर बूढ़ा हो। यह उपाय सभी के लिए है और बहुत ही कारगर उपाय है, रामबाण उपाय है। सबको आपको लाभ होना ही होना है, मिलेगा ही मिलेगा। बहुत दिन से सर्दी खांसी है, कफ जमा है, नाक तो ठीक है पर लगता है कुछ फंसा सा है, नाक सुड़-सुड़ कर रही है, सर भारी है, सर में दर्द रहता है, कफ नहीं निकल रहा है, छाती में कफ जमा है, खांसी भी आ रही है, गले में कुछ फंसा-फंसा सा लग रहा है, लेकिन निकल नहीं रहा है। इसके कारण बार-बार खांसना पड़ता है, कान में कुछ होता है, बंद-बंद सा लगता है। इन सब के लिए यह बहुत ही कारगर है और उपाय भी बहुत ही सिंपल है। आपको एक कटोरी में सरसों का तेल लेना है। उसमें 3-4 लहसुन की कली डाल दें और उसे गरम करें, उबालें जब तक कि लहसुन की जो कली है वह ब्राउन ना हो जाए। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। अब इसे हाथ में टच कर लें कि यह ज़्यादा गर्म तो नहीं है, जितना सहन कर सके उतना गर्म होना चाहिए। अब जिसे तकलीफ है उसे लिटा दीजिए और बैठे बैठे मत लगाइएगा इसे। जिसे तकलीफ है उसे लिटा दीजिए और उसकी छाती पर इस लेप को लगाना है और धीरे धीरे मालिश करनी है। आराम से हल्के हाथों से मालिश करनी है। 2 से 3 मिनट आराम से करें। तेल ठंडा हो जाए तो उसे वापस से गर्म करें। तेल गर्म ही लगना चाहिए, अगर ठंडा नहीं हुआ है तो गर्म ही लगाइए। गर्म ही रहना चाहिए, गुनगुना, पूरा ठंडा नहीं होना चाहिए।
मालिश के बाद एक बार और फिर से लगा दें। इसके बाद आपको सूती कपड़ा लेना है और उससे छाती को लपेट दें। अच्छे से छाती को ढक देना चाहिए पूरी पूरी तरह से, और इसे रात में लगा करके सो जाइए। दिन में भी आप इसे लगा सकते हैं, सुबह लगा सकते हैं, दोपहर में लगा सकते हैं, दिन में 2 बार लगा सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ज़्यादा परेशानी है तो आप इसे 3 बार भी लगा सकते हैं। कम से कम 3 रात आपको ज़रूर लगानी है। आराम तो आपको एक बार में ही आ जाएगा, पर इसे लगातार 3 बार ज़रूर लगाएं। पूरा छाती से जमा हुआ कफ बाहर निकाल देगा, पूरा खाली कर देगा। इससे छाती में जो गांठे जैसा बन जाता है कफ का, वो भी बाहर आ जाती है। इसे एक बार ज़रूर अपनाएं। थैंक यू, धन्यवाद।